हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज हम चिकन कोरमा बनाएंगे और मुझे इस तरीके से चिकन कोरमा बनाना बहुत अच्छा लगता है। तो उसके लिए मैंने दही ऐड किया है एक बड़े से बाउल में। जो है ना, आपने दही ऐड करने की कोशिश करना है कि आपने गाढ़ा सा दही लेना है, पतला दही नहीं लेना है, ठीक है? और दही को आप अच्छे से फेंट लें और फेंटने के बाद इसको एक बाउल में डाल दें, खुले से बाउल में, ठीक है? पहले से जो है ना, आप एक बर्तन बड़ा लेकर जो है ना, ये सारी मैरिनेशन बनाएँ, ताकि आपको बाद में फिर जो है ना, बर्तन चेंज करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है? अच्छा, मैंने इसमें दही को अच्छे से फेंट लिया था और वो मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें जो है ना, मैंने लहसुन और अदरक तकरीबन 2 चम्मच अच्छे से पीस लिया था और वो भी इसमें ऐड कर दिया है। मुझे इस तरीके से चिकन बनाना ना बहुत ईज़ी लगता है और अच्छा भी लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है इस तरीके से ना। अच्छा, मैंने नमक हस्बे ज़रूरत डाला है, कम हो गया तो चलिए हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना हो जाए। अच्छा, मैंने साबुत गरम मसाला इसमें ऐड किया है तकरीबन 1 चम्मच, अ, जैसे कि आपको नज़र आ रहे हैं ना। और उसके बाद मैंने इसमें चौथाई चम्मच तकरीबन हल्दी ऐड की है। आपकी मर्ज़ी है, आप हाफ़ चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। असल में जब भी आप खाना बनाएँ ना, तो अपने अंदाज़े से मसाले डालें। मैं अपने अंदाज़े से डाल रही हूँ सारे मसाले। अच्छा, मैंने कोरमा मसाला इसमें ऐड किया है 1 चम्मच और अपने-अपने अंदाज़ों के साथ जो है ना, आप मसाले डालें, मैं अपने अंदाज़ों के साथ डाल रही हूँ। सूखा धनिया इसमें मैंने ऐड किया है तकरीबन 1 चम्मच और थोड़ी-सी मैंने इसमें लाल मिर्च कुटी हुई ऐड कर दी है, क्योंकि मैं ज़्यादा लाल मिर्च इस्तेमाल नहीं करती खानों में, वैसे भी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, तो ज़रूरत ज़्यादा पड़े या मुझे स्पाइसी खाना बनाना हो, तो थोड़ी-सी मैं ऐड करती हूँ लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च, सही है? तो अब इस सारे मिक्सचर को हम मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। दही तो हमने पहले से फेंटा हुआ है, बस इसमें हमने ये सारे मसाले जो है, ये सारे हमने इसमें मिक्स करने हैं, ठीक है? और आपने अच्छे से इसको मिक्स करना है। इसकी मैरिनेशन पर आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, मसाले कम ज़्यादा नहीं होने चाहिए। बिल्कुल अंदाज़े के साथ आपने इसमें मसाले ऐड करने हैं, जितने आपने जितना कोरमा बनाना होता है ना, उस हिसाब से आपने सारे मसाले इसमें ऐड करने होते हैं, ठीक है? और पानी में आप नमक और सिरका ऐड करके चिकन को डीप कर दें, 15 मिनट छोड़ें। उसके बाद आप चिकन को अच्छे से साफ-सुथरा धो के तो फिर पानी सारा निकाल लें और फिर आप इस मैरिनेशन में इसको डाल दें। बस इसमें पानी नहीं होना चाहिए चिकन में, ठीक है? देखें जी, इस तरीके से आप इस सारी जो मैरिनेशन हमने बनाई है ना, इसमें आप ये ऐड करें चिकन। और मेरे एक हाथ में मोबाइल है, एक हाथ से मैं सही से मिक्स नहीं कर पा रही, कोशिश तो कर रही हूँ कि अच्छे से ये मिक्स हो जाए मसाला सारा इसमें मैरिनेशन और ये सारे जो मसाले हैं, ये इसमें चिकन में जज़्ब हो जाएँ, लेकिन मेरे से एक हाथ से नहीं हो रहे। तो मैं सही करके आपको दिखाती हूँ अभी। देखें जी, ये मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया और इसमें मैंने 4 चम्मच ऑयल के भी ऐड किए हैं। वो शायद स्किप हो गया, आपको नहीं दिखा सकी, लेकिन चलें 4-5 चम्मच इसमें मैंने ऑयल भी ऐड किया है और अच्छे से इसको हमने इन मसालों में चिकन को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, ताकि ये सारा टेस्ट जायका इसमें आ जाए, ठीक है? फिर हमने वो 2 घंटे तकरीबन छोड़ दिया था वो मैरिनेशन, जो चिकन वाला है। मैं अक्सर बनाती रहती हूँ ऐसे चिकन, फिर मैं चिकन के कोरमे फिर आपको बताती रहती हूँ मुख्तलिफ तरीकों से ना। और अच्छा जी, मैंने फिर ऑयल ऐड किया है। ऑयल इसमें थोड़ा-सा जो है ना, आप ज़्यादा डालें, बिल्कुल पूरा-पूरा नहीं डालना। अच्छा, ऑयल को आपने ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना, हल्का-सा कड़कड़ा के ना, तो उसमें ये सारी मैरिनेशन ऐड कर देनी है। अगर आपने ज़्यादा गरम किया तो जब मैरिनेशन डालेंगे ना, तो ऑयल की छींटें आप पर आ सकती हैं, इसलिए आपने ज़्यादा गरम नहीं करना। तो ठीक है जी, ये सारा चिकन जो है, अब आप इस ऑयल में ऐड कर लें, एक दफ़ा ही सारा चिकन, ठीक है? और इसको अब हम सारा इसमें ऐड करके मिक्स करेंगे। यहाँ पर भी मुझसे एक हाथ से मिक्सिंग सही नहीं हो रही, तो फिर मैंने उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और आपको मैं अभी देखिए दिखा रही हूँ। और यहाँ पे आपने आके जो है ना, फ्लेम को हाई कर देना है, क्योंकि ये जो दही है ना, ये पानी छोड़ेगा, तो इसलिए आपने फ्लेम को हाई कर दें, ताकि इसका जो अपना पानी होगा ना, वो जल्दी से खुश्क हो जाए। तो देखिए जनाब, मैंने इसमें हाई फ्लेम पे जब इसको 15 मिनट बनाया, तो वो सारा पानी इसका खुश्क हो गया है और अब ऑयल में ये फ्राई हो रहा है। और इसके मसालों की इतनी प्यारी खुशबू आ रही है ना, क्योंकि इसमें मैंने बहुत मज़े-मज़े के मसाले डाले हैं, बहुत प्यारे-प्यारे मसाले इसमें मैंने डाले हैं, बड़े टेस्टी और खुशबूदार और ज़ायक़तदार मसाले मैंने इसमें ऐड किए हैं और बिल्कुल पूरे-पूरे ऐड किए हैं, ताकि ये कोरमा ना ज़्यादा स्पाइसी बने और ना ज़्यादा ऐसा फीका-फीका बने ना। अच्छा, इसको हम मुसलसल फ्राई कर रहे हैं, सॉरी। असल में रोज़े की हालत में ना वॉइस ओवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा, इसको मैंने मिक्स किया है। जैसे-जैसे चिकन पकता जाता है ना, तो आपने इसको हल्के हाथ से मिक्स करना है, ठीक है? कोशिश करें जो लकड़ी का चम्मच होता है ना, वो यूज़ करें, तो वो ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन वो नहीं था, तो इसलिए असल में इससे ये चिकन टूट रहे ज़्यादातर। और मैंने इसको इतने अच्छे से बनाया है ना और फ्राई किया है और बना रही हूँ, भून रही हूँ कि ये देखें अभी वो टूटता जा रहा है इससे। इसका ये मतलब है कि ये बन गया है। तो यहाँ पर अब हाँ, फ्लेम को हम हाई कर देंगे, यानी कि चूल्हे को तेज़ कर देंगे, ताकि तेज़ आँच पे ना इसका जो पानी वगैरह, शोरबा वगैरह सारा खुश्क हो जाए, ठीक है? और इसमें अच्छी सी करी बन जाए। और इसका देखें ऑयल सेपरेट हो गया है अभी तकरीबन।
और कितना मज़ेदार ये चिकन कोरमा बन रहा है। इतनी इसकी इतनी ज़बरदस्त खुशबू पूरे किचन में क्या पूरे घर में फैली हुई है। और ये देखिए माशाल्लाह चिकन कोरमा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। और ये देखें जी, इस तरीके से आप लोग भी बनाएँ और खाएँ और बहुत आपको अच्छा लगेगा ये तरीका जो है ना चिकन कोरमा बनाने का। इसमें आप वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने आज सिंपल ये चिकन कोरमा बनाना था स्पाइसी, बहुत मज़ेदार बना है। तो देखिए आज मैंने झटपट बनने वाली एक रेसिपी और आप लोगों के साथ शेयर की है और आप लोग भी बनाएँ, एन्जॉय करें, खाएँ और हमें फिर फीडबैक ज़रूर दिया करें कि आप लोग मेरी रेसिपीज़ ट्राई कर रहे हैं कि नहीं। तो ठीक है जी, ये थी हमारी आज की रेसिपी। मिलते हैं किसी और अच्छी सी रेसिपी के साथ, वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख़्याल रखिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।